अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। तो ये पार्ट टू है उस सिलसिले का जिसमें मैं लास्ट टाइम भी गया था पिंडी राइड ऑन टू गेट माय बाइक फिक्स्ड। और कोई बहुत मेजर काम नहीं हुआ, बस एक ड्यू ऑयल चेंज हुआ था जो कि बट सबसे जो इम्पोर्टेंट काम था वो रेयर ब्रेक थी, उसकी सील्स नहीं थी। तो फिर उन्होंने कराची का एंड आस्क्ड फॉर द सील्स, वो भी पहुंच गई हैं एंड वी आर गोइंग अगेन। आज मैं थोड़ा सा लेट हो गया सुबह सुबह कोई, बट नो प्रॉब्लम। होपफुली जब तक हम पहुंचेंगे तो आज मैंने करवाना क्या चाह रहा हूँ, मैं आज करवाना चाह रहा हूँ मैं इसका टैंक का जो डेंट है वो, ऑल्दो इतना बुरा नहीं है बट वो मैं निकलवाना चाह रहा हूँ। और रेयर ब्रेक इज दी प्रायोरिटी। हेडलाइट का देखूंगा, हेडलाइट का जो क्रैक है उसका कुछ करना है कि नहीं करना। अगर तो कोई रिपेयर हो जाता है तो ठीक है। अली एक्सप्रेस में तो मैंने चेक किया है 20-30 हज़ार की हेडलाइट मिल रही है। बात ये नहीं है मुझे खाली फ्रेम मिल जाए ना, क्योंकि पूरी हेडलाइट लेना सिर्फ एक फ्रेम के क्रैक की वजह से कोई समझ नहीं आ रही। और टेप जो लगी हुई है वो भी बुरी लग रही है, वो मैंने पानी और डस्ट को रोकने के लिए। और वो मेरी पिछली वीडियो में एक भाई का कमेंट आया था कि यार माशाल्लाह अच्छा वीलॉग था। मैंने कहा गुड यार, दैट वाज द फर्स्ट कमेंट ऑन दैट प्रीवियस वीडियो। तो अच्छा लगा, अच्छा लगा। तो चले लेट्स सी आज का सफ़र अल्लाह खैर रखे। कहाँ निकले बाइक का या हसीन का मुझे निकला था। बैड बम, वेरी बैड बम। तो बट मैं क्या कह सकता हूँ, हम तो टॉल नहीं देते। ये तो यार गाड़ी पे भी उतना ही बुरा लगेगा ना जितना बाइक पे लगा। जो लोग बाइक पे अगर आप बच भी सकते हो लेकिन लगे तो ज़्यादा है। बट पता नहीं यार, ये लो भाई लो, टैक्सेस लो, बट प्लीज अभी फिर जवाब भी दो ना, फिर चीज़ें ठीक नहीं होती। तो दिस इज नो वे। तो पहले ही मैंने जिक्र किया था, ये बोथ वे होता है, इट्स नॉट वन वे। तो ठीक जा रहे हैं लोग ना, मतलब मोटरसाइकिल वालों से पैसे नहीं देते तो उनके रास्ते में भी सारे पानी पड़े हुए हैं। ऐसे कब तक ये खुशी रहती है? हर दफ़ा जब टॉल क्रॉस करता हूँ मुझे तो बड़ी खुशी होती है कि यार 70 रुपया जो है ना मैंने इसको नहीं देना। तो वंडर ये कब तक है, या शायद ये सारी ज़िंदगी रहती है जब तक आप बाइक पे जब भी गुजरो। गेट रिच और डाई ट्राइंग, ये मेरे सामने गाड़ी के पीछे लिखा हुआ है। आई डोंट एग्री, आई डोंट एग्री। रिचनेस इज नॉट एवरीथिंग। एक बंदा हो सकता है वो बहुत गरीब हो, बड़ा कोई छोटा सा काम करता हो, कोई रेडी लगाता हो, बट जब वो शाम को घर जाता होगा और सोता होगा ना, तो शायद बड़े बड़े अमीरों से ज़्यादा मज़े की और सुकून की नींद सोता होगा। तो बीइंग कंटेंट विद व्हाट यू हैव इज़ मोर इम्पोर्टेंट देन जस्ट बीइंग रिच और डाई ट्राइंग। नॉट वर्थ इट। जो आपका अपनी सुकून है ना, योर ओन इनर पीस, वो सबसे इम्पोर्टेंट है। वो एक गरीब बंदे को भी मिल सकता है और वो एक अमीर बंदे को सारी ज़िंदगी के लिए नहीं भी मिल सकता। तो कहने पे बातें शायद अच्छी लगती हैं, कंफर्ट किसी को बुरा नहीं लगता। यस, डू ट्राई टू इम्प्रूव योर स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग। लाइफ स्टैंडर्ड इम्प्रूव करने चाहिए अपने लिए, अपनी नेक्स्ट जनरेशन के लिए, इसमें कोई बुरी बात नहीं है। बट गेट रिच और डाई ट्राइंग, क्रैप क्रैप। खुश रहना सीखें जिसमें जो है। चले भाई, हम पहुंच गए हैं और आज हमने कोई ब्रेक नहीं की। मेरा पाँव थोड़ा सा दुखना शुरू हुआ है, लेकिन उसने 10 मिनट ट्रैक 15 मिनट ट्रैक है तो मैंने कहा चलते हैं। आई होप आज काम शाम हो जाए, इस ट्रिप का फ़ायदा। अदरवाइज आई डोंट माइंड, बाइक राइड हो जाती है। और लेकिन काम हो जाए तो अभी बेहतर है।
अच्छा जी, सो ये पुरानी सील्स हैं जो कि प्रॉब्ली ठीक कर गई थी, नई सील्स आ गई हैं एंड चेंज हो गई हैं एंड पीछे लीड कर रहा है, तो इट मीन्स कि प्रॉब्ली हमारी बाइक्स आर फाइन। ये लास्ट टाइम ये काम नहीं हो रहा था, इस दफ़ा ये होना शुरू। क्योंकि वो ये मिनिमम के ऊपर है, अभी इधर से नीचे होगा तो वो फिर एयर लेनी शुरू कर देगा। The symptoms are positive and let's see, इंशाल्लाह we'll get it done। इतनी छोटी सी चीज़ की वजह से वो स्टक। लेकिन सख्त हो गया ना, लास्ट टाइम तो बिल्कुल नरम ही था ना। वो शायद एयर ना हो फिर। अच्छा जी, ब्रेक प्रॉब्लम ठीक हो गई है इंशाल्लाह। सील्स का इशू था, सस्ते में हमारा काम हो गया है। और ये है जी वो का 525, इस पे बड़ा दिन आया है मेरा। बट सुनने में बात ये हुई है कि जी उनके स्पेयर्स आर आल्सो रेडीली अवेलेबल। चला के देखें। इसके साथ तो वो चीज़ें नहीं है टेलीमेट्री वाली, वो जो सब CF मोटो का है, टी बॉक्स, मी बॉक्स और वो जो मोबाइल ऐप शायद, वो सब तो नहीं है ना? नहीं इसमें। ओके। तो इसकी आवाज़ में थोड़ा सा ना रोर है। हाँ। और इसकी ये एसेसरीज अली एक्सप्रेस वगैरह पे मिलती हैं, स्पॉटलाइट्स ये वो, पीछे बैग शैग या मिलती होंगी। बैग तो आपके वही लग जाएंगे। तो दिस इज अ प्रीटी बाइक। बैठ जाऊँ ऊपर? हाँ हाँ, चला के देखें। मैं नहीं चलाता नहीं हूँ बस। रखें पाओ। ये 14 लीटर्स 15 है शायद। अच्छा ये साथ आते हैं? ये साथ आते हैं। अच्छा। लीटर 15। ऊपर है, ऊपर है। हाँ। ओके। रेयर ब्रेक हमारी बाइक की ठीक हो गई अल्हम्दुलिल्लाह। छोटी छोटी सील्स थी जो दिखाई हैं, इसकी वजह से मसला बना था। वी आर गुड टू गो अगेन। अभी 2:30 बज रहा है। अभी वापस जाना 2 घंटे की जो सफ़र है, थोड़ा बेवकूफ़ी है, बहुत गर्मी है। तो अभी इधर ही कहीं ब्रेक करूँगा और उसके बाद इंशाल्लाह 4 या 5 बजे निकलेंगे ताकि बिफ़ोर मगरिब हम पहुंच जाएं। तो खैर खैरियत से हो गया। टाइम भी आज कम लगा। और डेंट का मैंने चेक करवाया है, जो लेफ़्ट पे वो कहते हैं डेंट में ना दे आर रिस्क्स ये हैं कि और डैमेजेस ना हो जाएं, स्टफ़ लाइक दिस। मैंने कहा इतना बड़ा डेंट है भी नहीं, थोड़ा सा चिपा हुआ ही है।
तो मैंने कहा कि खैर है, जाने देते हैं। जल्दी से एड्रेस डाल दें हमने जिधर जाना है। ब्रेक बिल्कुल फिट हो गई है और गुड राइड, गुड जर्नी। बस थोड़ा सा ठीक है। तो प्रॉब्ली अभी जो अपना हमारा ट्रिप होगा वो बाइक रिपेयर के सिलसिले में नहीं होगा, बल्कि वो शायद कहीं घूमने फिरने आप जा रहे हो। तो वो आई डोंट नो आवाज़ कितनी क्लियर आती है, क्योंकि मैंने माइक नहीं लगाया हुआ, डायरेक्ट उसी से बात कर रहा। बट आई एम वेरी हैप्पी कि पहले जो आप रास्ते में हर वक्त टेंशन होती थी कि यार ब्रेक लगानी है, ब्रेक दबाओ, गाड़ी आ जाए, कुछ सडन मूवमेंट हो जाए, कंट्रोल नहीं है। तो अल्हम्दुलिल्लाह वेरी हैप्पी एंड कंफर्टेबल। तो बस मैं इंशाल्लाह 30-40-45 मिनट्स तक पहुंच जाऊंगा एंड देखते हैं नेक्स्ट हमारी टेक केयर।